हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। तो आज के व्लॉग की शुरुआत होती है सुबह से। आज हमारे यहाँ पे गर्मी बहुत ज्यादा ही हो रही थी सुबह से, इसीलिए आज बनाएंगे नींबू पानी। तो आके देखते हैं पेड़ में कितने सारे नींबू है, पर सब छोटे छोटे, इसीलिए इनमें से एक बड़ा देख के चुन के इसका हम लोग बनाएंगे नींबू पानी। तो ये एक नींबू से काम नहीं होगा, इसकी वजह से हम लोगों ने इतने सारे नींबू काट लिए हैं अभी। तो नींबू के पानी में डालेंगे थोड़ा सा चीनी और नमक। तो आप लोग देख ही सकते हो हमारे फार्म के जो पोल्ट्री है वो कितने बड़े बड़े हो चुके हैं, छोटे फार्म के और ये बड़े फार्म के। और इनके बाद भी हमारे पास और 2 मुर्गी है, तो ये रहे वो 2 जो किसी काम के नहीं है। तो चलो, गर्मी की वजह से अभी मैं जा रही फ्रेश होने। इसके बाद अभी देखो अभी शाम हो चुकी है, तो देखो अभी मैं शाम का नाश्ता कर रही हूँ। तो नाश्ता कर लेती हूँ अभी। तो आज का ब्लॉग यहीं पे खत्म करती हूँ।